देखो, ये दुनिया के सबसे खतरनाक कामों में से एक है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन साइट पर ड्रिलिंग करते समय अक्सर ऐसा होता है कि ड्रिल मशीन का बॉटम पार्ट जमीन में ही फंस जाता है, खासकर तब जब काम समुद्र या नदी के नीचे किया जा रहा हो। ऐसे में डाइवर्स को अपनी जान जोखिम में डालकर पानी के अंदर भेजा जाता है, क्योंकि डाइवर्स को गहरे और अंधेरे पानी में उच्च दबाव के बीच काम करना पड़ता है, जो इसे और भी खतरनाक बना देता है। जो अपनी स्पेशल डाइविंग गियर के साथ गहरे पानी में उतरकर उस फंसे हुए ड्रिल बिट को निकालने का जोखिम भरा काम करते हैं। ये एक खतरनाक और अत्यधिक तकनीकी कामों में से एक है।